जय श्री राम साथियों, मैं एडवोकेट हर्ष चौधरी एक बार मैं फिर आपके लिए लेके आया हूँ सेक्टर 18 पॉकेट आई में, जहाँ 300 मीटर का हमारा प्रॉपर कंस्ट्रक्शन का काम बनके कंप्लीट हो चुका है। 70% बनके कंप्लीट हो चुका है। छोटा जो काम है जैसे गेट और रेलिंग वगैरह, पेंट वगैरह, वो काम अभी थोड़ा रह रहा है। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है, BYD बुल्स और ड्रीम प्रॉपर्टी और कंस्ट्रक्शन पिछले काफ़ी समय से यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी और ग्रेटर नोएडा में सेल परचेज, रजिस्ट्रार ऑफिस का वर्क और कंस्ट्रक्शन का वर्क, कंप्लीशन का वर्क, A to Z सारा काम प्रॉपर्टी का देखती आ रही है। और किसी भी भाई को यमुना एक्सप्रेसवे के अथॉरिटी के किसी भी सेक्टर के किसी भी पॉकेट के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए, हमें कमेंट करके बता सकते हैं। चाहे आपका प्लॉट यहाँ हो, आपको कंप्लीशन कराना हो, या आपको प्रॉपर घर बनवाना हो, जैसा कि आपको पीछे दिख रहा होगा, ये हमारे द्वारा 300 मीटर में प्रॉपर एक कोठी का कंस्ट्रक्शन किया गया है। तो एक एक करके आपको सारी चीज़ें मैं वीडियो में दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखना और प्राइस वगैरह सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो साथियों, पहले तो आप हमारी जो है कोठी आप देख के बताइए कैसा आपको लग रहा है। अभी इसमें लुक आने वाली है, जैसा आप देख रहे हो यहाँ पे शीशे की जो है ग्रिल वगैरह लग जाएगी, बड़े बड़े जो मिरर की जो साइज छूटे हुए हैं मिरर लगेंगे, तब एक प्रॉपर कोठी का लुक आएगा। तो हम स्टार्टिंग करते हैं मेन गेट से। 8 फीट का हमारे यहाँ पे एक मजबूत स्टील का, चाहे आप स्टील का चाहे स्टील का, लोहे का चाहे लोहे का, यह आपके ऊपर डिपेंड है, क्योंकि ये इसके ऊपर जितना भी आपको अमाउंट होगा, अगर आपको अलग कितना भी, चाहे आपको ग्रेनाइट का गेट बनाना हो या किसका भी, उसका प्राइस आपको अलग से देना पड़ेगा। 8 फीट का यहाँ पे गेट के लिए जगह छोड़ी गई है। और आप देख सकते हैं एक गेट, छोटा गेट आपको उस तरफ मिलेगा, जो कि 4 फीट का एक छोटा गेट है। और ये आपका पार्किंग वगैरह के लिए गेट है। बाहर की जो जितनी भी दीवार है सारी 9 इंची में है, और अंदर की जितनी भी दीवार है वो सारी 4 इंची में है। और 15 फीट की दूरी पर 9 बाई 9 के सरिये लगा के दीवार चलाई गई है। आपको देखने के पता चल जाएगी 9 बाई 9 के कॉलम अपने आप में बहुत मजबूत कॉलम होते हैं। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है, 8 फीट का जो स्पेस जो यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी की टर्म्स एंड कंडीशन को मद्देनजर रखते हुए छोड़ा जाता है, चाहे आपका वो 300 मीटर का प्लॉट हो, चाहे 500 का हो, चाहे 1000 मीटर का प्लॉट हो, सेम सिनेरियो। पीछे और इस तरफ 3-3 फुट में आपको मिरर देखने के लिए मिलेंगे, जहाँ पे मिरर लगना भी बाकी है। और अंदर की अगर हम बात करें तो ये स्पेस हो गया अपना पार्किंग स्पेस। और यहाँ पे आपको 7 फुट के लिए जगह देखने के लिए मिलेगी, ये आप देख सकते हैं सीधा ऊपर। अगर हम पीछे की बात करें तो अगर पीछे आपको दिखा देता हूँ, ये पीछे का एरिया अपना वेंटिलेशन एरिया, जो यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी की टर्म्स एंड कंडीशन होती है, कंपलसरी ये एरिया आपको 8 फीट का या 10 फीट का एरिया आपको छोड़ना होता ही है। और पीछे देख सकते हैं पूरा ऊपर तक खुला रहेगा, ताकि अंदर बाहर की हवा और अंदर से बाहर की हवा आ जा सके। तो पार्किंग एरिया में आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा स्पेस दिया हुआ है, और बीच में एक बीम दिया हुआ है। 9 बाई 9 का ये आपको पिलर देखने के लिए मिलेगा। और एक रूम आपको इस तरफ देखने के लिए मिल जाएगा, इसमें भी अंधेरा हो रखा है। और इसमें से ही ऊपर जाने के लिए रास्ता मिल जाएगा, और एक रास्ता आपको बाहर की तरफ से मिल जाएगा ऊपर जाने के लिए। ये तो ऊपर की तरफ हम फ्लोर पे, नीचे था ग्राउंड फ्लोर, अब हम फर्स्ट फ्लोर पे। ये हो गया आपका अपना लिविंग स्पेस, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लिविंग स्पेस है। और बाहर की तरफ आपकी बालकनी हो गई, 3 फीट की आपको यहाँ बालकनी देखने के लिए मिलेगी। और जब आप इस पर आप मिरर विद ग्रेनाइट मटेरियल के साथ आपको फिनिशिंग जब देखने के लिए मिलेगी, तो बालकनी का लुक एक अलग ही लुक आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा। और नीचे से आप देख सकते हैं व्यू कैसा आ रहा है। और एक विंडो आपको इस तरफ मिलेगी, और सेम एक विंडो आपको उस तरफ मिलेगी देखने के लिए, जिसमें अभी मिरर लगना बाकी है। तो एक बेडरूम आपको इस तरफ मिलेगा, आप देख सकते हैं, जिसमें आपको वॉशरूम अटैच मिलेगा, ये आप देख सकते हैं वॉशरूम। और ये हो गया अपना बेडरूम। बेडरूम में आपको विंडो की तरफ आपको नज़ारा मिलेगा, जो आपको सीधा आपका सेक्टर दिखाएगा, बालकनी से लेके पूरा सेक्टर आपको
यहाँ देखने के लिए मिलेगा। ये बेडरूम की इसकी खासियत होने वाली है। और एक वॉशरूम आपको मिलेगा इस तरफ, ये आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे स्पेस के साथ वॉशरूम है। ऐसा नहीं है कि 300 मीटर का प्लॉट है तो वॉशरूम में स्पेस नहीं हो पाएगा। और एक बेडरूम आपका ये है जहाँ पे भी मैं खड़ा हूँ, जिसमें आपको पीछे की तरफ जाने के लिए रास्ता मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं पूरा जाल से कवर कर रखा है, क्योंकि सेफ्टी पहले है और सब चीज़ बाद में है। और ऊपर आप देख सकते हैं पूरा खुला रहेगा ये पीछे का जो एरिया है। अब ये करीबन 10 फीट का यहाँ पे स्पेस छोड़ा हुआ है पीछे। तो जी अब बात करते हैं किचन के बारे में। किचन कहाँ पे है, तो किचन आपको दिख रही होगी जस्ट मेरे पीछे। ओपन किचन होने वाली है, मॉड्यूलर किचन आप देख सकते हैं। कितना आपको बड़ा स्पेस यहाँ पे किचन भी देखने के लिए मिलेगा। ये आपका एरिया पोर्शन जो है स्लैब के साथ हो गया, जो आपको विद फिनिशिंग के साथ आपको देखने के लिए मिलेगी। डोर्स वगैरह और वॉश बेसिन A to Z सारा काम हमारे द्वारा कराया जाता है। और एक रूम आपको मिलेगा इस तरफ देखने के लिए, ये बेडरूम बना हो गया जिसमें आपको वॉशरूम अटैच मिलेगा, वो आप देख सकते हैं। और सेम इसमें भी आपको बाहर वेंटिलेशन के लिए एक मिरर देखने के लिए मिलेगा। ये जो है स्पेस जो आपको दिख रहा है, यहाँ एक टफन शीशा का यूज़ होगा, जिसे आप इजीली ओपन कर सकते हैं, बाहर भीतर जा सकते हैं। तो ये हो गया फर्स्ट फ्लोर। तो कैसा लगा फर्स्ट फ्लोर आप बता सकते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि भाई ये स्पेस किस लिए छोड़ा गया है, कि रूम भी हो चुके हैं और किचन भी हर चीज़ कंप्लीट हो चुकी है। तो ये स्पेस आपका लिफ्ट का स्पेस है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर फ्लोर तो सिर्फ एक ही फ्लोर है, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर अभी मतलब पूरा प्रॉपर बना नहीं है, तो उसके लिए लिफ्ट की यूज़ है। तो देखो ये तो भाई सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है। तो ये आप देख सकते हैं पूरा ये लिफ्ट जो स्पेस छोड़ा हुआ है, अभी लिफ्ट जो है इसमें लगना बाकी है। ये पोर्शन अपना लिफ्ट का हो गया। और ऊपर आपको मैं लेके चलता हूँ सेकंड फ्लोर पे। तो अभी हम आ चुके हैं सेकंड फ्लोर पे। आप देख सकते हैं ओपन टेरिस बिल्कुल ऊपर, अभी इस पे मतलब ओपन टेरिस ये रहने वाला है। यहाँ पे आपका बालकनी में आपको रेलिंग मिल जाएगी देखने के लिए। और ये अपना ओपन ही रहेगा। और ये हो गया अपना जाल वेंटिलेशन। और इस तरफ हो गया अपना साफट, जो बिल्कुल नीचे ग्राउंड फ्लोर से मैंने आपको दिखाया था ऊपर तक जा रही थी। और ये एक आपको मतलब ओपन रूम, अगर आपको बारिश के मज़े लेने हो और बैठना है तो आप यहाँ बैठ के पूरा सिनेरियो का व्यू ले सकते हैं बारिश का। तो ये प्रॉपर अभी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो चुका है, मोटा मोटा कंप्लीट हो चुका है 70%। 30% जैसे लिफ्ट लगना, पत्थर लगना, टाइल लगना, किचन में फिनिशिंग का काम जैसे स्लैब लगना, अलमारी वगैरह लगना, ये फिनिशिंग का मतलब इंटीरियर काम अभी थोड़ा रह रहा है। तो कमेंट्स करके बताइए आप कैसा लगा हमारे 300 मीटर का कंस्ट्रक्शन। अगर आपको भी चाहे कंप्लीसन कराना हो, क्योंकि आपको पता है 31 दिसंबर यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी की लास्ट डेट है कंप्लीसन की, उसके बाद आपको भारी भरकम पेनल्टी देनी पड़ेगी। तो मैं तो आपसे यही विनती करूँगा कि जल्द से जल्द अपना कंप्लीसन कराए। अगर आपका बजट ठीक है, अगर आपको प्रॉपर कंस्ट्रक्शन ही कराना है तो आप हमारे द्वारा प्रॉपर कंस्ट्रक्शन करा सकते हैं। चाहे इंटीरियर एक्सटीरियर A to Z हर काम हमारे द्वारा कराया जाता है। अगर आपने हमारी पहली वीडियो नहीं देखी हो, 300 मीटर का प्लॉट कंस्ट्रक्शन, 500 मीटर का, चाहे आपको 1000 मीटर का प्लॉट क्यों ना हो, उसमें आपको फैक्ट्री क्यों ना बनानी हो, सारे A to Z वर्क हमारे द्वारा कराए जाते हैं विद अफोर्डेबल प्राइस के साथ। कि आपने अभी देखा होगा, मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, पीछे यमुना सेक्टर 18 ही है। अभी बारिश के कारण, अभी बीच में बारिश हुई थी, बारिश के कारण कुछ मकान गिर गए हैं। क्योंकि उसमें कुछ गलती मैं मानता हूँ ठेकेदार की भी है, लेकिन कुछ गलती मकान मालिक की भी है। मकान मालिक आकर नहीं देखता कि उसके मकान में कैसा कंप्लीसन हो रहा है, कैसा कंस्ट्रक्शन हो रहा है। और कुछ ठेकेदार ऐसे होते हैं ज़्यादा बचत करने के चक्कर में आपके मकान में थर्ड क्वालिटी का मटेरियल यूज़ करते हैं, थर्ड क्वालिटी का सरिया, थर्ड क्वालिटी की रोड़ी, डस्ट, A to Z सारा थर्ड क्वालिटी का। यहाँ तक कि कुछ ठेकेदार मिट्टी की चिनाई भी चला रहे हैं। अब आप सोच सकते हैं, जिस घर में मिट्टी की चिनाई चलेगी, जिस घर की नींव मिट्टी की रहेगी, उसमें मजबूत घर कहाँ से होगा। तो ऐसे फ्रॉड कंस्ट्रक्शन से भी सावधान रहना है। चाहे आपका 2 पैसा फालतू लगे, लेकिन ऐसा लगे कि आपको पूरे लाइफ टाइम याद रहे कि हाँ, हमने जिस पे काम कराया है
वो एक अच्छा कॉन्ट्रैक्टर है। हम अपने कंप्लीसन में आपको आश्वासन दिलाते हैं कि 15 से 20 साल आपका कंप्लीसन टच से मिस नहीं होने वाला। जो कंप्लीसन आपको हम बना के देते हैं, इतना मजबूत आपके अपने काम पर हम भरोसा रखते हैं। तो एक बार सेवा का मौका हमें अवश्य दें। और यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी की किसी भी सेक्टर के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए, दिए हुए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर BYD, बुल्ड योर ड्रीम प्रॉपर्टी एंड कंस्ट्रक्शन।